लो जी हूर, और उसको कहते हैं नूर। माशाल्लाह, दो बर्बरी बकरी, वो भी वाइट में। तो बिलाल भाई, क्या डिटेल है बकरियों की ये इनकी? अभी दोनों उदंत है माशाल्लाह। उदंत है। जी। माशाल्लाह, और बहुत ही दोनों गाभिन है। खूबसूरत है। जी। दोनों गाभिन है। हाँ, मुंडी में दोनों। ठीक है, कितने महीने की गाभिन है बिलाल भाई? ये 1 महीने के अंदर अंदर बच्चा दे देंगी। 1 महीने में दोनों बच्चे दे देंगे, जी और जी। फर्स्ट है इनका। फर्स्ट टाइम का। माशाल्लाह, क्या आप पैसे इनकी मांग रहे ब्लड हो? लाइन जो है ना, वो माशाल्लाह बहुत अच्छी ब्लड लाइन है, तीन तीन हम्म। बच्चे देती है। बिलाल भाई, पैसे क्या मांग रहे हो? दोनों के 42,000। 42 है, इसमें जी। निगोशिएबल है? हाँ, हो जाएगा। ठीक है, नंबर क्या रहेगा अपना? 97,563। हम्म। 10,313। लोकेशन क्या है अपनी? मुरादाबाद, संबल रोड, डींगरपुर। यूपी, ठीक है, जी। और ऑल इंडिया ट्रांसपोर्ट हो ऑल जाएगा? इंडिया ट्रांसपोर्ट हो अगर जाएगा। मुरादाबाद से ट्रेन जाती है तो अल्हम्दुलिल्लाह हो जाएगा। ट्रांसपोर्ट हो जाएगा। इनको आगे जी। पीछे करना बिलाल भाई। ये है। भाई, किसी को पर्सनल में भी वीडियो मंगाना है तो वही मिल जाएगी।